भाई इंडिया के इन्फ्लुएंसर पागल हो चुके हैं, ये कह रहे हैं ईरान हमारा पुराना साथी है, ईरान का हम साथ दें। अभी युद्ध शुरू होने से पहले ईरान के 180 सैनिक भारत आए हुए थे युद्ध अभ्यास के लिए। ये लोग अपनी ट्रेनिंग खत्म करके ईरान जा रहे थे जहाज से। वही अमेरिका की पनडुब्बी इस पर अटैक कर देती है, उसमें से 120 लोग मर जाते हैं, बाकी लोगों को रेस्क्यू कर लिया जाता है श्रीलंका द्वारा। इस जहाज पर जो अटैक हुआ है वो इंडिया से वापस जा रहे थे लोग, तो वो इंडिया की सीमा के अंदर ही आता है। तो कुछ लोग कह रहे हैं कि मोदी जी को एक्शन लेना चाहिए ट्रम्प के खिलाफ। उन लोगों को मैं बता दूं, मोदी जी तो एक्शन ले लें, मगर मोदी जी को अंदर ही अंदर ये डर खाया जा रहा है, जो आदमी वेनेजुएला के राष्ट्रपति को घर से उठा सकता है, जो आदमी ईरान के सुप्रीम लीडर को घर में ही मार सकता है, वो मेरी क्या हालत करेगा।